गाइस आज मैं आपके लिए जबरदस्त वीडियो लाया हूँ। तो गाइस उम्मीद है आप सब लोग तो वो वीडियो अच्छी लगेगी। चला वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको अपनी गन का कलेक्शन दिखाऊंगा। तो गाइस अब मैं आपको अपनी गन के बारे में बताऊँ तो कौन सी मेरी फेवरेट है, कौन सी मेरी सबसे स्मॉल है और कौन सी सबसे बिग है। तो गाइस अब हम वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो में सबसे स्मॉल गन से शुरू कर रहा हूँ। तो सो फ्रेंड्स ये पटाखे वाली गन है। तो फ्रेंड्स ये इसका यहाँ पे ये लीवर है, इसको ऐसे करके खोलते हैं। तो गाइस इसके अंदर यहाँ पे पटाखे डलते हैं। फिर आप ऐसे तरीके से ये बटन है, फिर इसको दबाते पटाखे बाहर निकलेंगे इसके अंदर। तो गाइस डीगल गन है। तो गाइस ये लोड भी होती है और इसके अंदर से साउंड भी निकलता है। ये से इसका मैगजीन भी निकलता है। ये इसका बटन है मैगजीन निकालने का, यहाँ से ये निकल जाएगी। सो फ्रेंड्स इसका बटन है, इसको दबाएंगे तो ये इसका मैगजीन निकलेगी। इसके अंदर छोटी बॉल डलती है। ये मेड इन यूएस है, ये लोड भी होती है। फ्रेंड्स ये उजी गन है। सो फ्रेंड्स इसका भी ये मैगजीन है और ये निकलता भी है और ये इसका ऐसे खुलता भी है। इसको जोर लगा के खोल। तो फ्रेंड्स इसको ऐसे आप खोल के भी ऐसे लगा सकते हैं और फिर फायर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये इसका ये तो ऐसे करने वाला है। तो फ्रेंड्स ये नर्फ गन है। तो गाइस ये यहाँ से लोड होती है और इसका ये भी है। इसका जैसे ही आप सो गाइस यहाँ पे ये है और ये लेजर गन है। इसका ये बटन है, यहाँ से ये आवाज निकलती है और ये बुलेट ऐसे की होती है। ये भी नर्फ गन है। इसका यहाँ पे ये भी है और इससे ये वो करने की है और ये सबसे बिगेस्ट गन है और ये नर्फ गन है। इसका यहाँ से ये होती है। ये नर्फ गन की ट्रिगर है और ये इसका बटन है, यहाँ से ये खुल जाएगा। तो गाइस मेरी फेवरेट गन ये दोनों है। ये दो मेरी अंदर स्टोरेज की भी जगह आती है और इसके अंदर ये यहाँ पे निशाना भी देते हैं और इसके अंदर ये यहाँ पे वो होता है। इसे लोड करने यहाँ पे बॉल्स डलती है। गाइस चाहे नर्फ गन हो चाहे कुछ भी गन हो, लेकिन हमें किसी के सामने इसका शूट नहीं करना चाहिए। गाइस आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? मेरी वीडियो तो लाइक करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में। बाय बाय।